चलो पोस्चर राउंड हो रहा है, थोड़ा सा अंदर बस, बिल्कुल लूज। ठीक है, टिप करके लाते हैं। खुल गई, ये थी ना। ये तो ठीक है, यहाँ नहीं है ना पेन? इधर घूमना, इधर कहीं नहीं। चलो अब सीधे ले लो, ढीला। ठीक है, इसको रखो और पास करो, बस लूज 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 लूज। छोड़, अब करो करो इधर इधर और ये वाला। ठीक है, बिल्कुल लूज, बस ऐसे। ठीक है, बिल्कुल लूज छोड़ना मुझे। ठीक है, चलो सांस लो, धीरे छोड़ो। ठीक है, हुआ। ये छोड़, लूज छोड़ दो, बिल्कुल लूज छोड़ दो, बिल्कुल ढीला। यहाँ पेन नहीं है, यहाँ नहीं। वो करने पे होता है स्क्वाट और डेडलिफ्ट, यहाँ पे ना। हाँ तो इसी लूज छोड़ना, बिल्कुल वो बिल्कुल लूज। ठीक है, ढीला, सांस लो, जब अच्छे से सांस लेके छोड़ोगे ना, जब सही होगा। छोड़ो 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 छोड़ो। ठीक, सीधे पीछे हो जाओ, पीछे बिल्कुल सीधे। हाँ, थोड़ा पीछे हो जाओ। बॉडी लूज। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल लूज। ठीक है, ये तो पहले भी एडजस्ट करा था, तब इसका बॉडी लूज छोड़ो। ठीक, ढीला छोड़ना, बिल्कुल बॉडी लूज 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 छोड़ो, लूज। ये तो फिट, ये सब पहले करा चुका है। उल्टे लेट जाओ, नहीं देखो। हाँ बस लूज। ठीक है, लूज छोड़, अभी नहीं छोड़ा था तुमने, छोड़ो बिल्कुल ढीला छोड़ो। ठीक है, एल्बो मजबूत है लड़के के। ठीक, छोड़ यहाँ कहीं दर्द नहीं है ना, कोई दिक्कत कहीं इसे थोड़ी